कहानी बली और छेनक मार भूत। गांव के पुराने स्कूल में एक भूत आ गया जो हर थोड़ी देर बाद जोर से छेंकता था। चिही यिंक। इसकी छेंक से कभी दरवाजा उड़ता, कभी घड़ी दीवार से गिर जाती। सब लोग डर कर भाग गए, मगर एक बल्ली मिलो ने कहा, अब बस, भूत को सबक सिखाना होगा। मेलो ने प्याज, लीमू, हैंग और बल्ली की चालाकी से बनाया गोस्ट बॉम्ब। वो छिपकर स्कूल पहुंची। भूत जोर से चिहिंका, आह छो। मेलो ने बम सीधा इसकी नाक पर दे मारा। भूत, आ छो। ये क्या है? मेरी नाक, बदबू। और फिर वो गोल घूमकर धुआं बनकर गायब हो गया। अब मिलियो है हीरो। गांव वाले जश्न मनाते हैं और वो कहती है, डर नहीं, दिमाग इस्तेमाल करो और थोड़ा सा प्याज भी।